यह घटना 2012 की है। जगह मध्य प्रदेश का एक छोटा सा गांव भैरवपुर। गांव के बाहर एक पुराना कुआं था जिसे लोग मनहूस कुआं कहते थे। दिन में सब सामान्य लगता, लेकिन रात होते ही कोई भी उस रास्ते से गुजरने की हिम्मत नहीं कर पाता। कहानी रवि नाम का एक युवक शहर से पढ़ाई पूरी कर गांव लौटा था। उसे इन कहानियों पर भरोसा नहीं था। गांव वाले बताते थे, रात के 12 बजे कुएं से किसी औरत के रोने की आवाज आती है। रवि हंस देता था। एक रात बिजली चली गई। रवि मोबाइल की टॉर्च लेकर बाहर निकला। जैसे ही वह कुएं के पास पहुंचा, उसे साफ साफ चूड़ियों की खनक सुनाई दी। फिर एक धीमी आवाज, पानी, मुझे पानी दे दो। रवि का शरीर सुन्न हो गया। आवाज कुएं के अंदर से आ रही थी। आत्मा का दिखना अचानक टॉर्च की रोशनी में उसे दिखा। एक औरत, सफेद साड़ी, बाल चेहरे पर बिखरे हुए, पैर जमीन को छू ही नहीं रहे थे। उसकी आंखें खाली थीं, जैसे उनमें जान ही ना हो। रवि डर के मारे भागा, लेकिन उसके कानों में वही आवाज गूंजती रही, तू भी सच्चाई बताएगा। अगले दिन रवि बीमार पड़ गया। तेज बुखार, अजीब बड़बड़ाना। तब गांव के बुजुर्ग ने सच्चाई बताई। 20 साल पहले उसी कुएं में सीमा नाम की एक औरत को जिंदा फेंक दिया गया था। उसका कसूर सिर्फ इतना था कि उसने गांव के एक प्रभावशाली आदमी के खिलाफ आवाज उठाई थी। उसकी लाश कभी नहीं मिली। अब हर उस आदमी के घर अजीब घटनाएं होने लगीं जो उस गुनाह में शामिल था। दीवारों पर गीले हाथों के निशान, आधी रात को औरत की हंसी, कुएं से निकलती तेज बदबू, 3 लोगों की अचानक मौत हो गई। रवि ने सारी घटना पुलिस को बताई। कुएं की खुदाई हुई, नीचे से एक कंकाल मिला और उसके हाथों में टूटी हुई चूड़ियां। कुएं को बंद कर दिया गया। उसके बाद गांव में सब शांत हो गया। लेकिन आज भी अगर कोई उस रास्ते से रात में गुजरता है तो हवा में एक फुसफुसाहट सुनाई देता है, अब सच दफन नहीं रहेगा। अगर आपको हनुमान जी पर भरोसा है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।